وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال في موضع آخر: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ہم نے جو قرآن کریم کی آیت پڑھی ہے اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں سے کہہ رہے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اے ایمان والوں, تم سب کے سب مل کر کے اللہ سے توبہ کرو. توبہ کیوں کرو؟ تاکہ اللہ تم سب کو کامیابی دے دے. تو ہم سب کی کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے توبوا الی اللہ جمیعاً ایہا المؤمنون لعلکم تفلحون. تم سب اللہ سے توبہ کرو تاکہ اللہ تعالیٰ تم سب کی مغفرت فرما دے. تو اسی لیے ہمیں اور آپ کو بکثرت اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ توبہ ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں نہیں بلکہ ہر ایک کو حکم دیا گیا ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں, وَاسْتَغْفِرْ اور توبہ کریں, استغفار کریں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ حکم دیا جا رہا ہے اور یہ واجب کے درجے میں ہے, کرے ضرور کرے, تو ہم اور آپ کس کھیت کے مولی ہیں؟ ہمیں اور آپ کو تو زیادہ سے زیادہ کرنے چاہیے. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں کم سے کم 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. اسی لیے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں الایمان الاوسط, یہ کتاب کا نام ہے, اس کتاب میں 10 ایسے پوائنٹ لکھے ہیں کہ جس سے مسلمانوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں. مسلمانوں کے گناہ کیسے معاف ہوتے ہیں, مومنوں کو گناہ کیسے معاف ہوتے ہیں؟ پہلی چیز اس کے اندر لکھی ہوئی ہے الاستغفار. استغفار کرنے سے مومنوں کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. استغفار کہتے ہیں کہ جو آپ سے گناہ ہو رہے ہیں وہ چکے ہیں, اس پر استغفار کرنا, یا اللہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا, نماز چھوٹ گئی, روزے چھوٹ گئے, زکات دینی تھی وہ نہیں دے پائے, صدقہ کرنا تھا وہ نہیں کر پائے, یا اللہ آپ کی نافرمانی ہوئی, ناشکری ہوئی, آپ نے اتنے سارے نعمتوں سے نوازا, ہم نے ان نعمتوں پہ آپ کا شکر ادا نہیں کیا, یا اللہ میں آپ سے استغفار چاہتے ہیں, توبہ چاہتے ہیں, اللہ معاف فرما دے. دوسرے جو بندوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں وہ ہے توبہ. کون سی چیز ہے توبہ؟ توبہ کہتے ہیں اس چیز کو, یعنی آئندہ ہم کوئی گناہ نہیں کریں گے. استغفار کہتے ہیں پچھلے گناہوں پر توبہ کرنا, معافی مانگنا, اور توبہ کہتے ہیں آنے والے گناہوں کے لیے استغفار کرنا, کہ اللہ یہ سب جو گناہ ہو رہے تھے مجھ سے نا اب نہیں ہوں گے. ہم مصمم ارادہ کرتے ہیں, عزمم مصمم ارادہ کرتے ہیں. تو استغفار اور توبہ بمانا ایک ہی چیز ہے, پچھلے اور آنے والے گناہوں کے لیے توبہ کرنا. امام حسن رحمۃ اللہ علیہ کے پاس, امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر کے کہنے لگا اے امام میں بہت گناہگار ہوں, کچھ وظیفہ بتایا, اللہ میرے گناہ کو معاف فرما دے. تو امام حسن نے کہا استغفار کرو. ایک اور بندہ آیا اور آ کر کے کہنے لگا کہ میرے گھر میں بیٹے نہیں ہیں, دعا کریں اللہ مجھے بیٹے دے دے. ایک اور آیا آ کر کے کہنے لگا کہ بارش نہیں ہو رہی ہے, باغات سب کھیت سب سوکھے پڑے ہیں, کچھ ایسا عمل بتا دے کہ اللہ اسے ہمیں بارش برسا دے. ایک اور آدمی آیا اور آ کر کے کہنے لگا باغات ہم نے لگائے ہیں, دعا کریں اللہ اس کے اندر پھل تر و تازہ کرے. ایک اور آدمی آ کر کے کہنے لگا کہ بہت زیادہ قرض ہو چکا ہے, دعا کریں کچھ وظیفہ بتائیں کہ اس وظیفے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کچھ ہمیں مال و زر سے نوازے. تو سب کو ایک ہی عمل بتاتے گئے, ایک ہی وظیفہ بتاتے گئے, جو بھی اتنے لوگ آئے سب کو کہا استغفار کرو استغفار کرو. ایک آدمی کہنے لگا اے امام حسن آپ نے سب کو ایک ہی وظیفہ بتایا ہے استغفار کرو استغفار کرو, الگ الگ لوگ مسئلے لے کر گئے آپ کے پاس میں اور آپ نے سب سے یہی کہا. تو امام حسن نے کہا یہ باتیں میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ قرآن میں خود اللہ نے کہا ہے. 31:12 کی آیت اٹھائی, اس کے اندر ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. کوئی بندہ گناہگار ہے
तौबा करेगा, इन्नहु काना गफ्फारा, अपने रब को गफ्फार पाएगा, गुनाहों को माफ करने वाला पाएगा। फकुल तस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, तुम्हारे पास बारिश नहीं हो रही, तुम्हारे यहाँ इस्तिगफार करो, अल्लाह बारिशें बरसाएगा। वयुमदिदकुम बिअमवाल, तुम्हारे माल की कमी सता रही है, माल की तंगी तुम्हें सता रही है, बेचैन कर रही है, लोगों के सामने हाथ फैलाने के लिए मजबूर कर रही है, इस्तिगफार करो। वयुमदिदकुम बिअमवाल, अल्लाह ताला तुम्हें माल के जरिए से मदद करेगा। तुम्हें बेटे नहीं है, तुम दर बदर के ठोकरे खा रहे हो, औलाद नहीं है, अल्लाह से इस्तिगफार करो, वह बनीन, अल्लाह तुम्हें औलाद अता करेंगे। तुमने बागात लगाया है, चाहते कि इस पे फल अच्छे आए, वह जन्नत, वह यमदिदकुम बिअमवालिन वह बनीन वह यजअललकुम जन्नत, तुम्हारे लिए बागात अल्लाह ताला बनाएंगे। तुमने बागात तो लगा लिए, खेती तो कर ली है, लेकिन बारिश नहीं है, तुम ऐसा करो इस्तिगफार करो, वह यजअललकुम अन्हारा, अल्लाह ताला तुम्हें बारिशों से तुम्हारी मदद करेगा, तुम्हारे बागात के नीचे से नहरें जारी कर देगा। आज हम उससे पानी मांगते हैं, उससे पानी मांगते हैं, हम अल्लाह से इस्तिगफार करें, अल्लाह हमारे खेत में पानी का कुआं जारी फरमा देगा। तो कुरान करीम कह रहा कि तुम्हें जिस चीज की भी जरूरत हो इस्तिगफार करो, गुनाह माफ होंगे, माल में बढ़ोतरी होगी, अल्लाह आसमान से बारिश बरसाएंगे, बेटे नहीं है, अल्लाह बेटे नवाजेंगे, माल की कमी सता रही है, अल्लाह तुम्हें माल से नवाजेंगे। तो इस्तिगफार करने से हमारे गुनाह माफ होते हैं, ठीक है ना। मोमिनों को गुनाह कैसे माफ है? इस्तिगफार करने से। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, जब हम पे कोई मुसीबतें आती है ना, मोमिनों पे जब कोई मुसीबतें आती हैं, अल्लाह ताला इन मुसीबतों के जरिए से ही मोमिनों के गुनाह को माफ फरमाते हैं। हदीस शरीफ में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब चराग में बुझ जाते तो उससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक मर्तबा ऐसे ही चराग बुझ गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम्मी आयशा बैठी थी, कहने लगे ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो हम वो पढ़ते जब कोई बंदा मोमिन बंदा या मोमिन बंदा मर जाए, तब हम ये पढ़ते हैं ये कलिमात। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हें जो भी कुछ तकलीफ पहुंचे उस पर अगर तुम ये कलिमात पढ़ लोगे, अल्लाह ताला इस बिना पर भी तुम्हारे गुनाह को माफ फरमाएंगे। सुभान अल्लाह। तो मोमिन को जो भी तकलीफ पहुंचती है, अल्लाह ताला उस तकलीफ के बहाने में उनके गुनाहों को माफ फरमा देता है। इसीलिए आप देखेंगे इंसान के मौत के वक्त भी उनके गुनाह माफ होते हैं। इंसान की जब मौत होती है और उस वक्त सख्ती जो होती है ना, इस सख्ती में भी अल्लाह ताला मोमिनों के गुनाहों को माफ फरमाते हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आप देखेंगे हदीस में बकसरत आई है, कुरान करीम की बकसरत है कि अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर से मुसीबत टालेंगे, कभी तुम्हें माल की कमी की वजह से, कभी औलाद की तरफ से, कभी तुम्हें खानदान वालों की तरफ से। क्यों? وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ। इसलिए कि मैं चाहता हूं कि मेरे बंदे गुनाहगार हैं, खताकार हैं, और इनका मामला दुनिया के अंदर ही खत्म हो जाए, आखिरत में ना आए, आखिरत में जब आए तो ये बख्शे बख्शाए आए। इसलिए हमारे ऊपर छोटी छोटी मुसीबतें नाज़िल फरमाता है, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, बड़े अजाब से बचाने के लिए। ये जो हम छोटी छोटी तकलीफें देख रहे हैं ना, ये कुछ भी नहीं है आखिरत के बनिस्बत, आखिरत के इतबार से ये जो तकलीफें हमारे ऊपर आती कुछ भी नहीं है। तो अल्लाह ताला उस तकलीफ से बचाने के लिए दुनिया में थोड़ी थोड़ी तकलीफें दे देते हैं, ताकि हम जब अल्लाह से मिले तो हमारे ऊपर एक भी गुनाह ना रहे और हम बख्शे बख्शाए अपने रब के सामने खड़े हो। तो इसीलिए अल्लाह ताला छोटे छोटे गुनाह माफ फरमाते हैं, मोमिनों के गुनाह माफ फरमाते हैं अल्लाह ताला। कोई बंदा किसी बंदे के लिए पीठ पीछे दुआ करे ना, अल्लाह ताला इस बिना पर भी उसके गुनाहों को माफ फरमाते हैं। सुभान अल्लाह। आप संजीदगी से सुने, अल्लाह ताला माफ फरमाते हैं। देखिए हदीस शरीफ में आता है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, जब कोई बंदा मर जाए और उसके ऊपर 40 ऐसे बंदे मिल करके नमाज जनाजा पढ़े जो अल्लाह पर तौहीद परस्त हो, यानी अल्लाह के मामले में किसी जात को शरीक ना ठहराता हो, एक ही अल्लाह जो हर चीज का मालिक है खालिक है, ये ऐसे 40 बंदे मिल करके किसी मुर्दे पर नमाज जनाजा पढ़ेंगे तो इसके दुआ करने की बरकत से उस मैयत की मगफिरत कर दी जाती है। कितने बंदे? 40 बंदे। तो इससे हमें समझ में आती है कि जो हम लोग मुआशरे में रहते जो नमाज नहीं पढ़ते, नमाज जनाजा पढ़नी चाहिए, अगर हम पढ़ेंगे तो उसकी मगफिरत कर दी जाएगी। और हदीस शरीफ में आता है जितने लोग होंगे उसकी नमाज जनाजा में
उतनी कसीर तादाद में उसको अजर दिया जाता है। तो हमें अगर हमारे जरिए से किसी को फायदा हो रहा हो तो जरूर पहुंचानी चाहिए, जरूर पहुंचानी चाहिए। और यही नहीं बल्कि ये भी है कि अगर मरने वाला नेक बंदा है और अगर हम मिलकर के कोई भी नमाज जनाजा पढ़ रहा है तो जितने भी पढ़ने वाले हैं ना सबकी मफरत कर दी जाती है। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है। और इससे फायदा होता है, देखिए पीठ पीछे किसी बंदे के लिए गुनाह दुआ करने का फायदा है। जबी तो अल्लाह ताला ने कुरान में सिखाया ना, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم। पीठ पीछे दुआ करने का फायदा है, जबी तो अल्लाह ने कुरान में कहा ना, अल्लाह ताला ने सिखाया दुआ कि तुम लोग दुआ करो और दुआ फरमा रहे हैं इसके अंदर, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا, ये अल्लाह उन लोगों के गुनाह को भी माफ फरमा दे जो हमसे पहले ईमान लाए, जो हमसे पहले ईमान लाए, या अल्लाह उन लोगों के भी गुनाह को माफ फरमा दे। इसीलिए जब हम दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा फिर लिल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाए मिनहुम वल अमवात बिरहमतिका या अरहमुर रहीमीन, हमें ये सिखलाया गया है, बतलाया गया है कि तुम सिर्फ अपने लिए दुआ नहीं मांगनी है बल्कि जो मुमिना बंदा है, मुमिना बंदी है, औरतें हैं, सबके लिए तुम्हें दुआ खैर करनी है। इससे भी क्या होगा, तुम्हारे भी गुनाह माफ होंगे। देखिए फायदा होता है, जो इंसान दुनिया से गुजर चुके या जिसके पीठ पीछे हम दुआ करेंगे ना उसका फायदा होता है, यकीनन फायदा होता है। एक अल्लाह वाले थे, एक कब्रिस्तान से गुजरे और कुछ पढ़ के उस कब्रिस्तान वालों को बख्श दिया। रात में घर पे आए, सोए, ख्वाब में दीदार हुआ, ख्वाब में दीदार हुआ कि उस कब्रिस्तान वाले को जिसको आपने बख्शा है सुबह में, तो उसके अंदर एक फरिश्ता आया, कब्रिस्तान में एक फरिश्ता गया, ऐसा लग रहा जैसा कि डकिया है और तमाम के तमाम मुर्दे उसकी तरफ बढ़ रहे हैं तेजी से और उसके पीछे हो रहे कि भाई इसके अंदर मुझे भी कुछ दो, मुझे भी कुछ दो। जैसे कि होता है ना कोई डाक आया उसके पीछे, जिसके सामान होते हैं किसी के बच्चे ने भेजा होता है तो हम उसके पीछे गाड़ी जाते हैं, उसकी गाड़ी के पीछे। तो ऐसे ही उस फरिश्ते के पीछे तमाम मुर्दे जाने लगे। एक बंदा एकदम किनारे में बैठा है और कहता है कि आराम से बैठा है और कहता है कि जब सब ले लेंगे तब हम जाकर के लेंगे, नहीं किया। तो उस बंदे से उस बुजुर्ग ने पूछा तुम क्यों नहीं बढ़ रहे हो, तो बंदा कहता है कि मैंने दुनिया के अंदर एक हाफिज बेटे को छोड़ करके आया है और वो बेटा मेरा हाफिज है और उसकी एक दुकान है फलानी जगह पे और वो दिन भर दुकान में कुरान करीम की तिलावती करता रहता है। तो मुझे इतना ज्यादा सवाब मिल जाता है कि मैं चाहता हूं कि पहले दूसरे बंदे ले ले फिर मैं आखिर में जाकर के लूं। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, ये ख्वाब की सच्चाई हुई। वो बुजुर्ग गए उस दुकान के पास, गए तो देखे वो नौजवान है कुरान करीम की तिलावत कर रहा है। जब कोई ग्राहक आता है तो उसको सामान दे देता है, फिर कुरान करीम पढ़ने में मशगूल हो जाता है। तो बुजुर्ग समझे कि यकीनन ये ख्वाब मेरा सच्चा हो। एक दफा ऐसी हुआ कि उस कब्रिस्तान से फिर गुजरे, फिर उन्होंने कुछ पढ़ के बख्श दिया कब्रिस्तान वाले को, आए घर पे खाम में देखा। तो अब अगली बार क्या देखता है कि वो आदमी भी उस फरिश्ते के पीछे हो लिया है और वो भी लाइन में खड़ा है तेजी से कि भाई मुझे भी चाहिए इसमें हिस्सा, मुझे भी चाहिए। उस बुजुर्ग ने कहा कि अगली दफा तुम तो साइड में बैठे थे, अभी तुम भी आ गए। तो अब कहने लगा अब मेरा बेटा फौत हो चुका है, अब मुझे नेकी पहुंचाने वाला कोई नहीं है, इसलिए अब मुझे नेकी की ज्यादा जरूरत है, इसलिए मैं भी जाता हूं, बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता हूं। जब बुजुर्ग गए उस दुकान पे तो देखा फौत हो चुका बेटा, मालूम पड़ा नहीं है। तो सवाब पहुंचता है, जबी तो हमें ये तालीम दी गई है, जबी तो हमें कहा गया है कि दुनिया से जब तुम आओ तो अपने नेक औलाद छोड़ करके जरूर आओ जो तुम्हारे लिए दुआ खैर करता रहे। हदीस शरीफ में आता है जब कोई दोस्त अपने दोस्त के पीठ पीछे दुआएं करती हैं तो वो दुआ रद्द नहीं होती है, क्योंकि इसके अंदर इखलास होती है, इखलास से भरपूर ये दुआ होता है। क्योंकि हमें दोस्त तो देख नहीं रहा, सुन तो नहीं रहा, हम उसके लिए दुआएं खैर कर रहे हैं। तो इसीलिए ये बड़ी अच्छी बात है, बड़ी अच्छी चीज है कि हमें एक दूसरे से दुआ की दरख्वास्त करनी चाहिए, जरूर करनी चाहिए। देखिए एक मरतबा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला उमरे पे तशरीफ ले जा रहे थे, अल्लाह के नबी ने पूछा कहाँ जा रहे हो, उमरे पे जा रहे हैं। तो अल्लाह के नबी ने कहा ऐ मेरे भाई मेरे लिए भी दुआ करते रहना। अल्लाह के नबी कह रहे किससे, हजरत उमर से, कि मेरे लिए भी तुम दुआ करना अल्लाह से। तो फायदा होता है, जबी तो हमें तलकीन दिया गया, जबी तो हमें बताया गया है। और ये बड़ी अच्छी बात है कि हमें एक दूसरे से
दुआ की दरख्वास्त करनी चाहिए, अपील करनी चाहिए। ना जाने किसकी मांगी हुई कौन सी दुआ कब कबूल हो जाए, कोई नहीं जानता। इसलिए जब भी जिससे मिले और हमें दुआ करवानी चाहिए, ठीक है ना। मुमिन को गुनाह ऐसे भी माफ होते हैं, कोई पीठ पीछे दुआ करे उससे भी गुनाह माफ होते हैं। तो इसीलिए आपके खानदान में से, रिश्तेदार में से जो लोग गुजर चुके हैं, दुआ करे अल्लाह उन सबकी मगफिरत फरमाए। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, मोमिन के गुनाह माफ होने के बहुत सारे असबाब हैं। मैं आपको आखिरी बातें बताता हूं, इंशाल्लाह आपके दिल में इश्के नबी जागेंगे, इश्के रसूल जागेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा कराम से कि अल्लाह ताला ने हर नबी को एक दुआ सिखलाई, एक दुआ बतलाई कि उसकी वो दुआ कभी अल्लाह रद्द नहीं करेंगे। जब भी वो नबी एक दुआ ऐसी सिखलाई हर नबी को कि जब भी वो दुआ अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह कबूल फरमाएंगे। सहाबा कराम ने अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको भी सिखलाया अल्लाह ताला ने? तो नबी ने फरमाया जी मुझे भी सिखलाया। तो कहा आपने क्या मांगा अल्लाह से? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अल्लाह से दुआ नहीं मांगा, मैंने उस दुआ को संभाल करके रखा है और आखिरत में हम मांगेंगे अल्लाह से, वो दुआ हम आखिरत में मांगेंगे अपनी उम्मतियों के लिए कि अल्लाह मेरी तमाम उम्मत की बख्शिश फरमा दे, मेरी तमाम उम्मत की बख्शिश फरमा दे। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, कैसी हमारे नबी कितने गमखार है, कितने गम गुसार है, कितनी मोहब्बतें करने वाले हैं। कोई इतना हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा कोई फिक्रमंद नहीं। देखिए कोई तैसल किसी के लिए रोता है? नहीं रोता है। आपके अगर अजीज भी इस दुनिया से फौत हो जाए ना, आपके बेटे लाडले भी फौत हो जाए ना, आप भी एक साल दो साल तीन साल रोएंगे, आंसू बहाएंगे, गम का इजहार करेंगे, फिर बाद में अपनी जिंदगी में मस्त और मगन हो जाएंगे। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल तक मुसलसल रात दिन सुबह शाम हमारे लिए रोते रहे, या रब उम्मती, या रब उम्मती, या रब उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा, या अल्लाह मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा। आपको एक प्यारी हदीस सुनाता हूँ, मोमिन के गुनाह कैसे माफ होते हैं। मैं आपको बता ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करेंगे, मोमिनों के गुनाह माफ होंगे और तमाम के तमाम मोमिन जन्नत में जाएंगे। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने एक इख्तियार दिया कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप चाहें तो हम आपकी उम्मती को आधे से ज्यादा, आधे लोगों को, आधे उम्मती के आपको हम उसका हिसाब भी नहीं लेंगे, बल्कि ऐसी जन्नत में हम भेज देंगे। आपकी आधी उम्मती को हिसाब भी नहीं लेंगे, ऐसे उसको जन्नत में भेज देंगे। दूसरा इख्तियार ये दिया, आप चाहें तो आप खुद दुआ करें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने अल्लाह के उस आधे को नहीं लिया, बल्कि मैंने अपने दुआ को इख्तियार किया। क्यों? अल्लाह ताला मेरी आधी उम्मतों को बगैर हिसाब जन्नत में फरमाने के लिए हिसाब नहीं लेंगे उनसे, लेकिन अगर मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला से तो अल्लाह ताला आधे से कहीं ज्यादा उम्मतियों को जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। सुभान अल्लाह, ऐसे नबी से हमारा रिश्ता है। तो ऐसे भी मोमिनों के गुनाह माफ किए जाएंगे। मोमिनों को गुनाह कैसे माफ करेंगे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त है। सहाबा किराम कंधे के बल पे मस्जिद में आए, नमाज पढ़े, बैठ करके फिर चले गए। इतनी शदीद बुखार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी वक्त में आया, इतनी शदीद बुखार कि अम्मी आयशा फरमाती है कि जैसे कि पानी खोलता है पूरी चीज गर्म हो जाती है, ऐसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म गर्म हो जाते। उसके ऊपर हम चादर भी डालते तो चादर से ऐसा भाप बहता हुआ नजर आता, एकदम गर्म, शदीद गर्म। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी के प्याला भी पेश करते तो पानी का प्याला अपने पेशानी पे लगाते, उसके बावजूद भी गर्मी नहीं जा रहे। तो अम्मी आयशा ने फरमाया इससे पहले तो मैंने ऐसे बुखार किसी को नहीं देखा, आपके ऊपर भी कभी ऐसा बुखार नहीं आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए ज़ौजा मुहतरमा, हमने अल्लाह से दुआ की है, दुआ मांगी है, या अल्लाह आखिरी मरहले में मुझे शदीद तकलीफ दे करके, शदीद बुखार में मुलविस करके मुझे अपने पास बुलाना। और ये शदीद तकलीफ इस बिना पर मैंने मांगी अल्लाह ताला से कि इस शदीद तकलीफ की बिना पर अल्लाह ताला मेरी उम्मत के गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे।
इस शदीद तकलीफ की बिना पर अल्लाह से मांगी है, या अल्लाह जब मेरा आखिरी वक्त आए तो शदीद तकलीफ देना, बुखार ज्यादा देना, ताकि इस बिना पर मेरे उम्मतियों के गुनाह माफ हो जाए। सुभान अल्लाह, ऐसा नबी किसके पास है? अल्लाहु अकबर कबीरा। तो ऐसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें और आपको मयसर हुए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब फरिश्ते आए, हजरत जिब्राइल आए, हजरत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और दरवाजा खटखटाया कि हम आ रहे, अल्लाह आपको बुला रहे। हजरत जिब्राइल को अल्लाह के नबी ने फरमाया, जाओ अल्लाह से पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या हाल बनेगा, मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या हाल बनेगा। जब जिब्राइल ने अल्लाह से पूछ करके आया और कहा आप गमगीन ना हो, परेशान ना हो, अल्लाह ताला आपके बाद आपकी उम्मत को आपके साथ बहुत अच्छा मामला करेगा, बहुत अच्छा मामला करेगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आप इज़राइल को हुक्म दो कि मुझे मेरी रूह को अल्लाह से मिला दे। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, यही नहीं बल्कि आखिरी वक्त होगा, आखिरी वक्त होगा, आखिरी वक्त होगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अपने उम्मतियों के लिए दुआएं खैर करता रहेंगे, दुआओं में मशगूल रहेंगे, एक एक अपने एक एक उम्मती को जन्नत में लेकर के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाएंगे। और अल्लाह की रहमत भी थोड़ी सी सुन लीजिए, उस दिन अल्लाह की रहमत भी कैसे होंगी, कैसे होंगी। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, ये दुनिया जब खत्म हो जाएंगे, ये खत्म हो जाएंगे, सारे मामला खत्म हो जाएंगे, तो तमाम नबी अपनी उम्मत के लिए बख्शिश की दुआएं करेंगे, सबके सब जन्नत में चले जाएंगे। मैं वाकिया को शॉर्ट करता हूँ, सबके सब जन्नत में चले जाएंगे, उलमा भी सिफारिश करेंगे, जन्नती भी सिफारिश करेंगे, नबी भी सिफारिश करेंगे। जब सबके सब जन्नत में चले जाएंगे, अब ऐसा मामला होगा कि कोई यानी सब बेखबर होंगे कि मुमकिन हो कि सब जन्नत में चले गए, किसी के बारे में कोई खबर नहीं होती। होता है ना, कभी कभी हम गांव में बहुत सारी चीजें तकसीम करते हैं तो हम समझते हैं कि हमने सबको दे दिया, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है नहीं, वो बंदा छूट गया था, उससे बाद में माजरत करते। तो ऐसे सब जब मफरत करेंगे सारे लोग, तो अभी सब जन्नती गुमान कर लेंगे कि सब लोग जन्नत में आ चुके हैं, उसके बावजूद भी लोग जहन्नम में होंगे, उसके बावजूद भी लोग जहन्नम में होंगे, मुशरिकीन भी होंगे और मोमिनीन भी होंगे। तो अल्लाह ताला आप क्या करेंगे, अल्लाह की रहमतें मैं आपको गिना रहा हूँ, अल्लाह ताला आप क्या करेंगे कि मोमिनीन और मुशरिकीन की जो दीवारें होंगी जहन्नम की, उसको खत्म करेगा, और मोमिनीन और काफिरीन सब एक दूसरे को देख रहे होंगे, तो मुशरिकीन और काफिरीन मोमिनों को ताना देंगे, अरे तुम तो मुसलमान थे, तुम तो अपने आप को मोमिन कहलाते थे, तुम क्यों जहन्नम में जल रहे हो, तुम जहन्नम में क्यों जल रहे हो, हमने तो अल्लाह को माना नहीं इसलिए हम जहन्नम में जल रहे, तुम तो मोमिन कहलाते थे ना, मुसलमान कहलाते थे, तुम क्यों जल रहे हो जहन्नम में। अब ये मोमिन के दिल फटेगा, अब ये मोमिन दरख्वास्त करेंगे, ए अल्लाह देख तो ये ताना दे रहे हैं, आपकी तौहीद का ताना दे रहे हैं, आपकी तौहीद का ताना दे रहे हैं। तो अल्लाह ताला हजरत जिब्राइल से फरमाएंगे, ए जिब्राइल जाओ सबके दिलों को टटोलो, और जिसके अंदर भी थोड़ी भी ईमान है, थोड़ी भी मेरी तौहीद की पहचान है, उस सबको जन्नत में लेकर के चले जाओ, और आएंगे देखेंगे सबको जन्नत में डालेंगे। फिर बाद में फिर कुछ लोग बच जाएंगे, फिर कुछ लोग बच जाएंगे, उसके बाद भी कुछ लोग बच जाएंगे जिसके दिल में थोड़ी बहुत ईमान का होगा, ईमान की खुशबू नजर आ रही होगी। उसके बाद अल्लाह ताला कहेगा कि नबी ने भी सिफारिश कर लिया, सब नबी ने किया, उल्मा ने किया, अतकिया ने किया, सुल्हा ने किया, शुहदा ने किया, जन्नतियों ने किया, सबके सब ने सिफारिश किया, सब ने अपने अपने कौम को अपने अपने लोगों को जन्नत में लेकर के गया। मैं भी तो अल्लाह हूँ, मैं भी तो अपने बंदों से बहुत प्यार करता हूँ, मैं भी तो अपने बंदों से बहुत प्यार करता हूँ। अल्लाह ताला वो जो जहन्नम में सबसे नीचे होंगे, जिसकी कोई फिक्र नहीं कर रहा होगा, जिसकी कोई परवाह नहीं कर रहा होगा, जो किसी के नजर में नहीं होगा, अल्लाह कहेगा मैं भी तो अपने बंदों पर मेहरबान हूँ, सब ने कर लिया, इस पर कौन रहम करेगा। फिर अल्लाह ताला सबसे फरमाएगा कि तुम सब आओ, एक नदी होगी, उस नदी के अंदर उन सबको गुसल करवाएगा और जन्नत में सबको दाखिल फरमा देगा। अब कोई भी बंदा जहन्नम में नहीं होगा सिवाय मुशरिकीन के। वकान बिल मुमिनीन रहीमा, अल्लाह ताला मुमिनों पे रहम कर रहे होंगे उस दिन। सबके सब जन्नत में जब चले जाएंगे ना, तो इसके माथे पे, ये जो सबसे आखिरी में जाएंगे जन्नत में ना, तो इसके माथे पे लिखा होगा अतकिया रहमान, यानी अल्लाह ताला ने इन लोगों के माथे पे लिखेंगे कि अल्लाह ताला ने इनको मगफरत फरमाया, ये सबसे नीचे तबके के लोग थे। तो जब जन्नत में जाएंगे तो कुछ लोग होते हैं ना ताना देने वाले, तो जन्नत में आप उसको ताना देंगे, अरे तुझे तो रब ने बख्शा है, उसकी पहचान भी लिखा होगा ना, तुझे रब, तुम तो आखिरी जन्नती हो, तुम्हें रब ने बख्शा है, जबी तो तुम जन्नत में आप आ गए हो। उसके बाद ये तमाम के तमाम जिसकी पहचान भी ये लिखा होगा ना,
वो अल्लाह से दुआ करेंगे, या अल्लाह तूने जन्नत में भी फरमा दिया, मैं इस लायक तो नहीं था, जन्नत में दाखिल फरमा दिया, देखना ये जन्नती के लोग मुझे ताने दे रहे हैं, ऐसा करना, ये नुक्ता भी हटा देना, ये जो लिखावट है ये भी हटा देना, अल्लाह ताला उसको भी हटा देगा, अल्लाह ताला उसको भी हटा देगा। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, तो हम सबके गुनाह अल्लाह ताला बहाने बहाने से माफ फरमाते। मैंने आपको गिनाया ना, मोमिने को गुनाह अल्लाह कैसे माफ फरमाते, ठीक है ना। तो इंशाल्लाह और भी बहुत सारी बातें हैं, हमारे पास वक्त कम है, इंशाल्लाह रही जिंदगी तो इंशाल्लाह फिर कुरान हदीस की बात होगी। बस ये कि इंशाल्लाह जो बातें कही गई हैं उस पर हम अमल करने की कोशिश करें, इस्तिग़फ़ार की ज्यादा से ज्यादा पाबंदी करें, आइंदा जो गुनाह है उससे हम ज्यादा से ज्यादा तौबा इस्तिग़फ़ार करें इंशाल्लाह।